एक बाल कविता है, छोटी सी लिखी है। मोटे बहुत है मेरे नाना, उनको भाता है बस खाना। खुद खाते हैं आइसक्रीम, मुझे दिखाते केवल ड्रीम। मैं कहता हूँ चल कर खेलें, वो कहते हैं बिस्तर पर रह ले। मैं कहता हूँ चलो स्कूल, वो जाते हैं रास्ता भूल। मोटे बहुत है मेरे नाना, उनको भाता है बस खाना। पहले जब बेटियां स्कूल जाती थी तब मैं लिखती थी उनके स्कूल स्कूल के लिए। अब तो बंद कर दिया, पर अब देखती हूँ कुछ शुरू हो जाए तो। अब मैं भी वही स्विट्जरलैंड वाली एक कविता सुना देती हूँ। विलायती कविता। कविता का शीर्षक है स्वर्ग। आखिर ये मुझे क्या और क्यों क्यों होने लगा है। आखिर ये मुझे क्या और क्यों क्यों होने लगा है। भूलने लगी हूँ सुध बुध, किसी पेड़ की डाली पर रखकर। भूलने लगी हूँ सुध बुध, किसी पेड़ की डाली पर रखकर। शायद गलत मैं नहीं, यहाँ की प्रकृति है। सब कुछ तो हरा है यहाँ, यहाँ तक कि इंद्रधनुष भी। सब कुछ तो हरा है यहाँ, यहाँ तक कि इंद्रधनुष भी। हल्के हरे, बहुत हल्के हरे से गाढ़े हरे से बहुत गाढ़े हरे तक। कांच से झिलमिलाते सफेद पानी ने भी सोख ली है पेड़ों की हरियाली। ये रहस्यमयी धरा है, यहाँ हर ओर है हरियाली की गंधाकुल गहनता। शरीर के स्नायु जाल और अस्थि बंध को अपहृत करती दिशाएं। यहाँ के किसी यहाँ है किसी के आर पार निकल जाती पारदर्शी सांसें। यहाँ है किसी के आर पार निकल जाती पारदर्शी सांसें। कभी किसी को छू मुझ तक लौट आती सांसें। कभी एक सार होती नदी की धड़कन और मेरी। कभी एकांत में कभी एकांत में आप ही सुनती मैं अपनी ही सांसों की सरगम। गढ़ती महीन मूर्छालीन रागिनी, इन प्राकृतिक स्पर्शों से विद्युत धारा सी बह उठती हूँ मैं। आंखों की जमीन पर उगती है एक आस, महकाने वाली बहकाने वाली इत्र और मैं लिए। आंखों की जमीन पर उगती है एक आस, महकाने वाली बहकाने वाली इत्र और मैं लिए। मैं होने लगती हूँ इत्र मैं। पहाड़ों के चेहरों की झुर्रियों में ठहरा हुआ समय और ठहर जाता है। घड़ी के समय की परवाह किए बिना बहुत रात गए उतरती है धीरे धीरे राग मालकौस की तरह। लहराता उसका आंचल भूल कर सुरमई होना फैला देता है हरितिमा। क्या इसी को कहते हैं आंखों में स्वर्ग उतर आना।